विजय, आई एम रियली सॉरी। मैंने इससे कहा था कि तुम इसके लिए सही नहीं हो। इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। तुमने कहा तो चली गई, आज कहा तो वापस आ गई, कल को कोई और कुछ कहेगा तो? ऐसा नहीं है विजय। अपनी मर्जी से मुझे छोड़ भी देती ना तो इतनी तकलीफ नहीं होती जितनी अब हो रही है। सिर्फ तुम ही नहीं, पूरी दुनिया हंस रही है मुझ पे, निठल्ला समझती है मुझे, रत्ती भर भी भरोसा नहीं है किसी को। अब तो मुझे भी ऐसे लगने लगा है कि मैं किसी काम का नहीं हूँ।